واحد ليس كمثله أحد تميت كل واحد وتفتي كل أحد وأنت العرشك واحد ولا أتخذك سند ولا نوم يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني يا الله يا الله يا الله يا ابن زهرا بحق زهرا أدركني في سبيل الله لي خمسة بحق مظلوم صدقت يا نالين رسول صدقت يا نالين علي بتول صدقت يا نالين حسنين شريفين بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله المالك الحق المبين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم صل على محمد وآل محمد بواسطة بلند صلوات مجلس آدی مقبولیت واسطے سارے سیوان بلند آواز نال صلوات پڑھو اللہم مانی نے مجالس دے تکمیل مقاصد تے وسعت رزق واسطے سارے سیوان اونچے آواز نال صلوات پڑھو اللہم اپنے اپنے مرحومین دے درجات دی بلندی اور خصوصاً والی مجلس دے جتنے مرحومین اور خصوص بالخصوص اس شہر دے جتنے مومن دنیا تو ٹر گئے انہاں دے درجات دی بلندی واسطے سارے سیوان بلند آواز نال صلوات پڑھو اللہم زندگی میں تہاڈی استاؤں نے بختوں نے میں پہلی دفعہ تہاڈی زیارتاں دا شرف ہے تے صلوات پڑھن نال ذاکر دا فائدہ نہیں میں چار دفعہ صلوات دی منت کیتی ہے ادھے بندے میرے خیال نے صلوات پڑھی ادھے بندے صلوات چٹی سمجھیے یاد رکھو جڑا بندہ نماز نہ پڑھے اس بندے نو بے نمازی آدھے مولا ہر کہنو پڑھن دی توفیق عطا فرماوے جڑا بندہ روزہ نہ رکھے اس بندے نو بے روزہ لین دے جڑا بندہ ہدایت علی گلہ نہ کرے ان بندے بے ہدایت آدھنے کتاب دنا ہے القطرہ سید احمد مستمبد لکھی کتاب ہے چھوے معصوم دا فرمانے جڑا بندہ ساڑی ذات اچھی آواز نال صلوات پڑھ دائے وہ بندہ سب کچھ ہو سکتا ہے وہ بندہ کدھی منافق نہیں ہو سکتا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا علي انت مظهر العجائب صلوات وارث زمانہ تو ڈٹ رہا ہے قبول فرماوے بانیان دی محنت مولا قبول فرماوے امام حسین باشا دی آخری نماز دا صدقہ حجت دی پاک نالین دا صدقہ اس بارگائی چوں اس شہری چوں بانیان دی گھری چوں تو سوان جتنے آئے بیٹھے تو آڈیاں گھرائیں چوں ذکر حسین دا لنگر مظلوم دا امام زمانہ دے ظہور تک جاری ہو ساری جاری کریم اللہ حجت خدا دے ظہور اج تاجیل فرما ساڑیاں گنے گا رکھن اس قابل بنا جو سنبار میں امام دا دیدار کر سکی اس تاؤں نے وقتوں نے پاک پیغمبر دا پاک فرمان میں توڑے گوش گزار کیتا ہے جندہ کلمہ پڑھ کے توتے میں مسلمان سلمین دے حسین دا نانا پیدا ہے جندی زبان وحید بغیر نطق نہیں کر دی او پیادہ اے عجائبات دے مظہر دنائے علی ابن ابی طالب جی زندگی ہم نے اس سے زمرج میں دو
ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਹੈ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਸ਼ਾਰੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕੁੱਲੀ ਰਹਿਮਤ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ। ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰੇ ਸਹਾਬਾ ਬੈਠੇ, ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਦੀਦ ਲੱਗੀ ਰਸੂਲ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ, ਰਸੂਲ ਵਸਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਰਸੂਲ ਖੁਤਬਾ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਮਾਮਾ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਰੀ ਸੁਣਨ ਲੱਗੇ ਹੋ, ਔਰ ਝੋਲੀ ਚੱਕ ਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 14 ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੀ ਮੈਂ ਕਾਇਮ ਦੇਣ ਦਾਵੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਡਿੱਠੋ ਅਸੀਂ ਪਏ ਜ਼ਾਕਰ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲੋਤਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਅਸ਼ਵਾਕ ਮੀਆਂ ਵੇਖਣ ਨਾ, ਤੇ ਜ਼ਾਕਰਾ ਦਾ ਚਾਚਾ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖੇ, ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਸੀ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਸੀ ਜਵਾਨ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖੇ। ਸਾਹਿਬ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖਿਆ ਰਸੂਲ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕੁਝ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਚਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਫੁਲਾਂ ਬਿਨ ਫੁਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ। ਵਸੋ ਪੈ ਵਸੋ ਪੈ ਵਸੋ ਪੈ ਬਿਸਮਿਲਾ। ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਰਸੂਲ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੁਤਵਜੋ ਹੈ, ਪਹਿਲਾ ਜੁਮਲਾ ਆਖਣ ਲੱਗਾ, ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਅੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤਨਾ ਕੁ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤਨਾ ਕੁ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਆਖਿਆ ਦਾਤ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ, ਦੁਆ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਜਿਤਨੀ ਦੁਆ ਫਰਮਾਇਸ਼ੋ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਸਰਮਾਏ, ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੈ। ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਾਹਬਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਹੀ ਦੇ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਬੁਲੇਂਦੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਹੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ, ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦਿਲ ਦੀ ਤਖਤੀ ਉੱਤੇ ਲਿਖਣਾ, ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਭੁੱਲਣਾ ਨਹੀਂ। ਵਜਰ ਦਰਬਾਰ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਸਜਿਦ ਚੋਂ ਨਿਕਲੋ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਆਏ ਇਹ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਪਿਆਦਾ, ਗੱਲ ਰੁਕੇ ਨਹੀਂ, ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਦੱਸਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਗੱਲ ਟੁੱਟਦੇ ਟੁੱਟਦੇ ਹੈਡ ਰਾਜਗਾਨ ਅੱਪੜ ਜਾਵੇ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਨੋਤਕ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਪਰ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜਿਵੇਂ ਰੂਹ ਦੇ ਬਗੈਰ ਜਿਸਮ ਨਾ ਮੁਕੰਮਲ ਏ, ਅਲੀ ਬਗੈਰ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾ ਮੁਕੰਮਲ ਏ। ਨਾਰੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰਸੂਲ ਕਿੱਥੇ? ਮਿੰਬਰ ਤੱਕ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਾ ਆਈ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮੂਹੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 10-12 ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਉਹਨਾਂ ਮੁੜ ਕੇ ਗੱਲੀ ਚ ਵੇਖਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਖੈਬਰ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਇੰਜ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਵੇਖਿਆ ਬਸ 16-17 ਫੁੱਟ ਦਾ ਬੰਦਾ, ਡਰਾਵਣੀ ਜਿਹੀ ਸ਼ਕਲ, ਅੱਖਾਂ ਚ ਖੂਨ, ਹੱਥ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾ, ਪੈਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਈ ਕਈ ਉਂਗਲਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਬੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਮਰੋ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੌਤ ਏ। ਜਦੋਂ 10-12 ਬੰਦੇ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੇ ਨਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮੌਤ ਏ, ਉਹਨਾਂ ਹੇ ਇੰਜ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋ ਹੱਥ ਬੱਧੇ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕੁਰਾਨ ਚਵਾ ਸਾਡੇ ਚ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਾਗਣਾ ਜਾਗਣਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬੈਠਾ ਨਾ ਉਹ ਹੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ, ਇੰਜ ਨੇ ਸੈਦ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਹੇ ਇੰਜ ਇਹ ਬੰਦਾ ਦਰਬਾਰ ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਦੋਵੇਂ ਇੰਜ ਪਿੱਛਾ ਤੇ ਬੱਧੇ। ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਇੱਥੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਣਾ, ਇੱਥੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਮੇਰਾ, ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ। ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਖੈਰ ਤੇ ਇਹ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਕਿਵੇਂ ਆਏ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਕਿਬਲਾ ਜੇ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲੀਆਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਵੇਖੀਆਂ, ਇਹ ਸ਼ਾਰ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਬੇ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਦਿੱਤੇ। ਰਸੂਲ ਆਖਿਆ ਆਇਆ ਕਿਵੇਂ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੁੱਦਤ ਹੋ ਗਈ ਏ, ਇੱਕ ਮੁਸੀਬਤ ਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਆ, ਇੱਕ ਮੁਸੀਬਤ ਚ ਫਸੇ ਹੋਇਆ। ਰਸੂਲ ਆਖਿਆ ਕਿਹੜੀ ਮੁਸੀਬਤ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਆ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਪਿੱਛਾ ਤੇ ਬੱਧੇ, ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਦੋਵੇਂ ਪਿੱਛਾ ਤੇ ਬੱਧੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਲੱਭਦਾ ਸਭ ਦਰ ਕੀਮਤ ਮੰਗਦਾ, ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਫਕਤ ਤਵੱਜੋ, ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਮੀਰ ਆਖੇ ਤੇ ਬੋਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਆਖੇ ਤੇ ਕਰੋੜਾ ਵਾਲੇ ਤੈਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਤੂੰ ਨਾ ਬੋਲੇ। ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜੀ ਵਬਾ ਹੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ, ਖਸੂਸ ਬਿਲ ਖਸੂਸ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਤੇ ਆਪਣਾ ਸਾਇਆ ਕਾਇਮ ਉਦੀਮ ਰੱਖ, ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿਣ। ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸ਼ਫਾਕ ਜੀ ਵਿੱਚ, 10 ਰੁਪਏ ਲਾਓ ਡਾਕਟਰ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ
ਉੱਥੋਂ ਨਾ ਕੱਟੀ ਵੇ 10 ਵਜੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਹਕੀਮ ਚੰਗਾ ਮਤਲਬ ਦੇ ਲਗੇ ਬੰਦੇ ਮੁਲਤਾਨ 10 ਵਜੇ ਬੰਦਾ ਚੱਕਰ ਲੈਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮੁਸੀਬਤ ਮੁੱਕੇ ਉਹਦੇ ਕਿਬਲਾ ਮੁੱਦਤ ਹੋ ਗਈ ਏ ਇਸ ਮੁਸੀਬਤ 'ਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਜਦਨ ਦਾ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਆ ਮੈਂ ਹਰ ਉਸ ਬੂਹੇ ਤੇ ਗਿਆ ਜਿੱਥਾਂ ਮੈਨੂੰ 10 ਪਈਏ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਚੰਗਾ ਏ लेकिन मैं मायूस हो गया ये चंद दी हो गए मेरे कन्ना ते आवाज आई है बेजें दे बूए तू सवाली कदी खाली ना आवे ऐसे करीम नो मुहम्मद मुस्तफा दे ना मेरा नबी अगर चाहे अगर चाहना ਇਹ ਤੁਰੰਤ ਤਾਂ ਰਾਜ਼ੇ ਉੱਠਣ ਤਾਂ ਰਾਜ਼ੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੂਹੇ ਤੇ ਜਾਵਣ ਤਾਂ ਰਾਜ਼ੇ ਰਸੂਲੇ ਪਾਕ ਚਾਹਣਾ ਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਚੰਨ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹੱਥ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਨਾ ਹੱਥ ਖੁੱਲ ਸਕਦੇ ਰਸੂਲ ਮਿੰਬਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਪ ਹੱਥ ਖੁੱਲ ਸਕਦੇ ਰਸੂਲ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗਣਾ ਹੱਥ ਖੁੱਲ ਸਕਦੇ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਇਆ ਚਲੋ ਤੂੰ ਆ ਗਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਚਲੋ ਤੂੰ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਤਨ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਮੁੜੇਂਦਾ चलो वादा करदा आज मैं तेरे हाथ खुलवाना मैं खोल तेरे हाथ खुलवाना पर हाथ खोलने तो पहले मैं मुहम्मद दे त्रै सवाल मुल्क पाकिस्तान में जिथे पहला सवाल पढ़े बंदे बड़ी दुआ की थी पहली दफा दुआ करे तो फाबिया ना करे तो ताई मौला इमाम हुसैन बादशाह दी मत तो रिश्ता देवे वक्त देवे रिस्क देवे रसूल आखे मेरे त्रै सवाल हैं मैनू ये दस मैं तेरे हाथ कैं बधे तेरे बिस्मिल्लाह तेरे हाथ कैं बधे कदन बधे तो क्यों बधे उस से मेरा गल है बड़ी पुरानी गल पुरानी रसूल आखे दस ना कदन दी गल है ताकि मेरे साहबान पत्र पहली गल ते मैं दस छोड़ा मैं बंदा ने मेरा तल्लक है कौमे जिन्नात दे नाल ते गल उदों दी है जदा हजरत नूह अलैहि सलाम ने ना बेड़ी बनाई है जदा नूह अलैहि सलाम ने बेड़ी बनाई है ते किबला वो आम बेड़ी ना वे वो जिन रसूल नूं पता वो आम बेड़ी नहीं वो 1200 हाथ लंबी आई तुहाडे चुप दे सदके जा 800 हाथ चौड़ी आई 80 हाथ ओ बुलंद आई उदे च जोड़ा जोड़ा जानवरां दा सवार आ 80 बंदा ओ सवार आ जिहड़ा नूह अलैहि सलाम दा कलमा पढ़दा सारियां गल्लां छुड़ेंदा पे बिल्कुल मैं क्लोज पे करदा अदे जदों ओ बेड़ी पानी ते टुरी ना ओ अपनी सवारियां लैके ओ बंदे लैके जानवर लैके ते जदा मैनूं पक होया मैं नूह दा दुश्मन वी मैनूं पक होया हुण ऐसी जात ते बेड़ी आ गई मैं बेड़ी उल्टा ना नबी बचदा है ना बंदे बचदे ने ना जानवर बचते ने ना ही बेड़ी बचती है आधा मैंने देखना है तू सज्जे पासो आके ना हे इंज मैं बेड़ी चाहिए इस पासे दे बंदे इत्थे आपे आधा मैं चावां ते बेड़ी पुठी चकला पर वत मेरे ज़हन च ख्याल आए भाई मैं वेखा भाई आ जिहड़े 80 बंदे ना ए अज नूह नूं आखे भाई तेरे कलमा पढ़न दा सानूं फायदा तो कोई नहीं आधा इस पासो आके इंज मैं बेड़ी चाहिए इस पासे दे बंदे जदा बंदे एक बैत लगे 80 बंदे नूह दा दामन नपके तैं ते आखे ये निजात वाली कश्ती है पक्का होए पक्का होए मां पुत्र जाई नहीं बंदा जींदा सब तो नोतक दे सामने बावे इत्थे दिल चली होवे ते ज़बान हल्ले ते बंदा ना बोले ज़ाकरी ते नाज़ नहीं करबला च लगी मोर ते नाज़े अज दा बंदिया नूह नूं ताना दित्ता ना ते नूह कम केड़ा कीता डोले खांदी कश्ती दे विच नूह अपनी पग ला के हे इंज गल चपाईए ते इंज दोवे पाई बधा के आके नबियां दा मुश्किल कुशा मेरी मदद लो आ नारे हाजरी या अली या अली वद हक अदर नू सद मारे ना ते मैं देखे एक जवान है जेड़ा पानी दी सतह ते घोड़ा भजाई आंदा है गल जाया हो गई वो जेड़ा पानी वो पहाड़ दी चोटी ते नू दे पुत्र नू बोड़ गया गरक कर गया ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਘੋੜਾ ਬਜਾਈ ਦਾ ਗੱਲ ਅਗਲੀ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰੇ ਬੈ ਕੇ ਗੱਲ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਜੇ ਚੁੱਪ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਆਦਾ ਮੇਰੀ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਹੱਦ ਮੁੱਕ ਗਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੀ ਹੱਦ ਮੁੱਕ ਗਈ
मेरा दिमाग फटन दे करीब आ गया जदा मैं गौर नाल घोड़े दे सुंब वेखे ना वो भजदा पानी ते आ विचों धोड़ निकलदी आई वसे हैड राजगान वसे हैड राजगान जिंदगियां भाई पानी चो धूड़ निकलती घोड़े दे सुंबा चो आदा मैं सोचेंदा पे जवान मेरे सिर ते है उस खब्बे हाथ नाल मेरे दोवे हाथ लपे उस अगर रस्सी हाथ जो मैं डिठी कोई नहीं उस इंज मेरे हाथ दोवे पिछा दे करके अल्लाह जाने केड़ी शैनल बंधी ते ओ बन के तुर गया तुहाडी मर्जी है तुहाडी मर्जी उधर जाने ओ बन के तुर गया मत आज तक को लभ्या नहीं कायनात की कीमत अलग रख लगा उस अके जदा मैं कोशिश की थी हाथ ना खुले मेरे कबीले ने कोशिश की थी हाथ ना खुले तो मैं लगा गया नूह अलैहि सलाम दे रूह ते तवज्जो कर ली नूह दे मुंह ते लगा गया मैं किबला गल मैं आया सॉरी करे मैं आया माफी मंगे किबला ए तुहाडी वजह तो मेरे दोवे हाथ बदे गए ते मुसीबत च गिरफ्तार हो गया ते मिन्नत लाउना ए तुहाडी बेड़ी बोड़न दी कोशिश कीती है ते तां ओए हाथ जिहड़े ने ओ बजे गए हुण खुलदे ने पे मिन्नत लाउना ए तुसां आ मेरे हाथ खोलो मकरूज यो बंदा सब तो नोतोक दा कब्र दियां कंधा तक जनु जमीर आख्या बोल ते बंदा ना बोलिया उस आख्या नू मैनू धोता है जवाब दिता है उस आख्या मेरी क्या जरूरत है ए जाए बद्धे ने उह ही खोल सकदा है जिंदगी आ जिंदगी आ बेशक दो त्रो कैमरे निवे आते पे जेड़ा कैमरा इमाम का लगे ना उस हर बंदा अच्छा हाथ चाहते ना तो इंज गवाई दे मेरा मौला मैं गवाही देना चौदह इज्जत दे मालिक हैं चौदह शान दे मालिक हैं तो कुछ बंदे नहीं हाथ चाहते मैं वड्डा जिम्मेदार है इस तू नहीं चाहते कुछ बंदे मत नाला बंदा के मैं तू हाथ क्यों पचाता है कुरान की इज्जत की कसम है तू इतने एक हाथ नहीं चाहता फलाना दे मिंबर ते मुहम्मद अली वास्ते अपने दोवे हाथ चाहे हाय जवाब दिता है मूसा तीसा को गया भी जवाब दिता है पूरे मुल्क शफाक जीवे मजलिस मौजूद हो ते मैं एक नक्शा बनाया और मुल्क मैं जिथे बनाया जेड़ा बंदा मैंने वेदा पे होंदा उस बंदे दा दिल करदा मैं सब तो नोतक नु दाद दियो ए इंज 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 हाथ पिछत बदे ते इंज रसूल पाक दे पैना ते दी दे कहंदे भाई किबला ए हजरत नूह अलैहि सलाम दे दौर तो बुद्धे नूह दे बुए ते गया उन्हें जवाब दिता भाई मेरी क्या जरूरत है जै बदन वो खोल सकता है इब्राहिम को जवाब मिले है मूसा ते ईसा को जवाब मिले है हुण मैं तुहाडे बुए ते गया मैं सुने तुहाडी अल्लाह नाल बड़ी वल गल है तुसां वी आख्या मैं खोलदा नहीं मैं तेरे हाथ खुलवैंदा हुण ए जै बदन पता नहीं वो है कित्था ना है हाथ खुलदे पैन गल्लां करेंदा पिया गल्लां करेंदियां करेंदियां अचानक दीद मस्जिद दे बुए ते लगी मस्जिद दे बुए ते उस करीम दे कदम आके रुके जेंदे कदम ऐन काबे दे अंदर मुहम्मद दी मोहर ते आए जिंदगी आउने हुण से बेकताब लेके जदा अमीर अल मोमिनीन दे दोवें कदम मस्जिद दे अंदर आए ओ जिन रसूल दे मिंबर दे पिछले पासे लुक गया ते पिछु खलो के दे पुत्रां दे वास्ते हे इस जवान को लो मैं बचावे
आखिरी आखिरी गल जैन वास्ते सारी मेहनत की नतीजा पे देना इतने अमीर अल मोमिनीन भाई जान मिंबर दे तो सज्जे पास हूँ जिन सहजादा रसूल हुक्म दिता बतो तो खब्बे पास वो जिन रसूल दे मिंबर दे तो खब्बे पास जे बंद पहली गल याद है अमीर अल मोमिनीन फरमाया याली इवें कर इदे हाथ खोल गल भुलाई बैठे मैं तेरे हाथ खुलवाइंदा इदे हाथ खोल अमीर अल मोमिनीन आखिया सरदार तुहाडा हुक्म है हुक्म दी तामील वाजिब है मैं साईं इदे हाथ खुलेंदा पर मैं अली दियां दो शर्तां इंशाल्लाह समझ आ जावे मैं अली दियां दो शर्तां उह जिन रस्सी तड़पियो सके किबला तुहाडी कीड़ी कीड़ी शर्त है मिंबर ते हुसैन दे पाक नाने पूछा याली केड़ी केड़ी शर्त है अमीर फरमाया साईं मेरी पहली शर्त है ए आखे ला इलाहा इल्लल्लाह उस जल्दी नाल आखे ला इलाहा इल्लल्लाह अमीर आखे मेरी दूजी शर्त ए आखे मुहम्मद रसूलुल्लाह उस आखे मुहम्मद रसूलुल्लाह जेड़ा बंदा ना मिले सी बंदा जाने ते अली जाने हुण दो शर्तां पूरियां हो गईयां ते अमीर अल मोमिनीन दो कदम चाहे इरादा कीता जाके दे हाथ खोला या मिंबर ते हुसैन दे नाने आखे ना याली अजणी ते हाथ ना खोले तेरियां शर्तां पूरियां ने मुहम्मद दी शर्त पूरी कोई नहीं है तेरियां तेरियां शर्तां पूरियां मैं मुहम्मद की शर्त पूरी कोई नहीं सिर तू लेके पैर तक वो जिन पसीने शराबू उस अगर पुत्रां दे वास्ते मुद्दत दे बाद वो लभे मुद्दत दे बाद वो लभे जेड़ा खोल सकदा है वो खोलन कीते तैयार भी उन्होंने दो शर्त मैं दोवें पूरियां कीतियां ने उन्हें आखिया ला इला इल्लल्लाह ते मैं आखिया उन्हें आखिया मुहम्मद रसूल अल्लाह ते मैं आखिया साहिब किताब लिखिया मिंबर ते हुसैन दे नाने फरमाया कि सच पुछदा ना ला इलाहा इल्लल्लाह ए अली दी शर्त है मुहम्मद रसूल अल्लाह ए अली दी शर्त है अली जोन वली उल्लाह मैं मुहम्मद दी शर्त है सलामत रहो इस तो आपने इतने ही पढ़ना ही जरा बंदा घरों इस नियत आए जब मैं के मोहम्मद दी जख्मी धीनु पर चाहूं शरीफ अंदर जिक्र शरीफ सुन के जरूर रोंदा हरख नहीं रोंदी नसीब वाली अख रोंदी मुकद्दर वाला इंसान होंदा है हर जवान हर बुजुर्ग हर अजादार मेरी गल की गवाही देसी अगर हर अख हुसैन नु रोवे हा ते अली दे इज्जत आली थी छतरी शहरां चो बुरके न मंगे हा इंशाल्लाह तेरी है करबला जावे तेरे मातम दी सदा करबला जावे जहरा दी इज्जतदार धीआं तुहाडे तराजी होण बड़े नसीब वाला बंदा है जिहड़ा मिट्टी ते बह के हुसैन को रोवे बड़े बख्तां ले दो किताबों का ना चाहता एक तो ना है मरकज इंसानियत दूसरी किताब का ना है जिक्र उल मसाइल कितनी इज्जत का मालिक वो बंदा जरा इतने आके होंगे उसका मकाम कितने और उसके बाद मैं किताब पढ़ के जिथे जुमला पढ़े ना है डालियो ए इंज हाथ बन के हुसैन की कबर से पूरे अजादार को पहले हाथ बनता पर जब मजलिस जाओ करो ना जेड़ा विदाकर हो जब मैं गए तो ढाई मार कर उन्ना कर हुसैन नो खलियां बाई कर करो ना कर क्यों जो खलियां बाई कर करो ना हुसैन दे निखड़ी धी दी सुन्नत है पुत्र जीव ने जी लख बरा जी इस्ता उने लख केडे केडे बख्तां दा मालिक है इस्ता उने जी हुज्जत दे ज़ोर तक बस केडे बख्तां दा मालिक है एक गुनहगार मोमन दुनिया तो टुट के मकाम दसन लगा तुहाडा तुहाडा मकाम की है एक गुनहगार मोमन दुनिया तो टुट गया मजलिस रोवन वाला बंदा दुनिया तो टुट गया घर वाले दफन किया घर वाले वापस आ गए फरिश्ते रोवन वाले मोमन की कबर च आ गए फरिश्ते वेख के बस सारी जिंदगी दुनिया तरह के ये बंदा गुनाह करता रहा इनू कबर च अजियत देवीए है निकलनी चाहिए उस बंदे की जिन्हों गल की समझ आवे कुरान दी इज्जत की कसम है फरिश्तियां इरादा कीता है जो इनू कबर च मारिए या सिरांदी आले पासों जख्मी हुसैन दी ढा निकली है
भला होवे रुन्ना है बिस्मिल्ला रुन्ना है अकबर दा बाबा केडे बख्ता लाए केडे नसीबा लाए इत्थे तू रोवे ते तेरी कब्र चाके हुसैन रोवे केडे बख्ता लाए तू केडे नसीबा लाए हुसैन दे नाम मारे मैं हुसैन दा मकरूजा मैं हुसैन दा मकरूजा याद रखो मसाए महसूस साथ दना है लफ्ज इत्थे दिल ते महसूस होवे ना आ दिल रोंदा है दिल रोवे ते अख रोंदी है अख रोवे ते है निकलदी है बत बंदा सीने ते हाथ मार के मातम तना करदा है जदा लफ्ज इत्थे महसूस होवे फरिश्ते दा है अकबर दा बाबा इस गुनहगार दा मकरूज है इस गुनहगार दा फरमाया तुहानू नहीं पता इहदा इक वैण मैनू खा गया इदा एक वैन मैनू मकरूज कर गया मौला किदा वैन फरमाया एक दफा मजलिस पी आउंदी आई ते जाकर पड़े हा मसाइब एक लफ्ज इत्थे दिल ते लगा ना इदा दिल रुन्ना इदी अखां चो हंजू लुड़ियां इस बैठी जाते वैन की तैसा क्या केडे जालम है करबला दे मुसलमान जिन्ना दीगरले हुसैन दे वेदियां सकीना नु मारिया शाला तेरी है करबला जावे वक्त थोड़ा है भाई दा हुक्म मैं टाल नहीं सकदा जितने दुख पहले लगा कि जितने दुख करबला तो लेके शाम तक हुसैन दी धी सकीना डिठे ना कह मस्तूर इतने दुख नहीं डिठे मैं वेदा पे बंदे परेशान हो गए इतनी बड़ी गल सफर अली दिया धीया तू हुसैन दी धी दे दुख वध गए एक सत्तर मैं गिननी है मत इंसाफ करे मैं गल मत मालिए या चुप करने लिए 28 रजब दी आध रात अली दी धी वतन तो तुरिए सकीना नाल मक्के आए सकीना नाल दोनों करबला सकीना नाल सत नु पानी बंद सकीना नाल मैं मर जावा डा मुहर्रम नु जिथा अकबर दे सीने च बरछी ज़ैनब डिठी है नाल सकीना डिठी है हजना दे हाथ माता वास्ते बने कुरान मेरे सिर ते रख जेड़े ज्यादा मुहर्रम नु शिमर जेवर दिते ने ओ हर कहे दे हाथे चाहे सकीना दे गल चाहे या जहरा आ मेरा बारवा मल्ली करा लखवारा साला वसो पे अशफाक शाला नाल खानदान दे पुतना भिरावन दे हुज्जत दे जहूर तक वसो पे वक्त हमने रिस्क हमने चलो एक गल करना थे एक मिनट च करना पहला दुख है मक्तल दा सेबे बोरुल हुमा दी रिवायत पढ़ना पहला दुख है मक्तल दा जदा एक एक वैन दी मिली ना इजाजत ते हर बीबी कीता है हुसैन दी लाश ते वैन चुप खलोती है हुसैन दी चौं साला दी धी अली दी धीया दी सकीना तेरे प्यो दी लाश ते बैंड नहीं करना इंज निके निके हाथ पाल के दी मैं मिन्नत लाना इन्हें बीबी नु आख मेरे प्यो दी लाश छोड़न मैं प्यो नाल वखरी गल करनी है बंदा शिया होवे घर धी ते बहन होवे ते बंदे दी हाय ना निकले हर बीबी उठिए मासूमा प्यो दी पवांदी वाले पासे इवें बह गई है जिवें नमाज दी तशा उदे च बांदा है ते प्यो दे जख्म पैर चमके आदी है बाबा तेरी कसम है तेरे कातल वड्डा मारिया है या जहरा लख बारा तेरे कातल मनव जी बाबा लख बाबा तेरे कातल मन वड्डा मारे है हजरे सैयद दी बैठे हो कुरान दी इज्जत दी कसम है अगली गल करके दी बाबा बाबा कल दा मुहर्रम दे दीगर याद ही ना बाबा जरा तू बहन नाल आखरी विदा कीता बाबा 1905 जख्म तेरे बदन ते आए बाबा मैं तेरी झोली छामी बाबा ते मेरा मत्था चमके के सकीना मैं टुरिया वे ना मेरे बाद मेरिया बहना नु कोई तकलीफ ना देवे सकीना चोखा रोवे नहीं प्यो दे पैर चमके दे बाबा तेरी इज्जत दी कसम है आ बहना खलोतियां ने इन्ना को नु पुछ ले जेड़े तय पवाए ओ शिमर लाए मैं रुन्नी कोई नहीं शाला तेरी है शाम दी गलियां जावे जिथा हुसैन दी धी रुलदी रही है बाबा जिहड़े तय पवाए शिमर लाइन मैं रुन्नी कोई नहीं बाबा कल तेरी मैं मन्नी आई मैंने वेख्या हुसैन ते कल तेरी मैं मन्नी आई बाबा मैं भी वेंदी है शाम
बाबा मैं तो शाम का नाम पहली बार सुने, बाबा हो सकता है मैं शाम चो जींदी वल्ला ना वल्ला, बाबा मिन्नत ला कल तेरी मैं मनी आई हूं मेरी तू मन कप्पे गली चो आवाज आई केड़ी मनवैनी है रो के आदि बाबा मिन्नत ला मैनू उवे सीने ते समाज में वसदे वेले समय दा आवे जख्मी बाबा मजलूम दियां बुलांदो या कप्पे गली चो आवाज आई आ मेरी शाम दी कैदन दी आ मेरी शाम च रोल के मरन वाली थी अशफाक दी ने मेरी जितनी जाकरी है मैं जदा दी सत्रे पढ़न लगा कुरान दी कसम है ना आज तक तशरीह कीती है ते ना पूरी जिंदगी मैं कर सकदा जदा तशरीह कीती या मैं मरवेसा या कोई जदार मरवेसी भाई इंज पढ़दा रहना इने पढ़दा रहना शिया सुनिए इतना जल्दी ज़ैनब नु हुसैन दी लाश तो उठना पै गया इतना जल्दी उठिए जो हुसैन दे सीने ते मेरी सैन रह गई ते काफला टुर पे एक मील काफला गया सैबे बहुरुल उमन पे पड़दा एक मील काफला गया ना अली दी दी सजाद मरमन जी मां बहन ता प्यो दे सीने ते रह गई है सजाद दा सिमर काफला रोक मेरी बहन रह गई है ए जालिम दा सजाद तू न जा तेरी बहन नु लवण मैं वेना जंदे हाथ ते मातम दी लकीर है मन में के दिल आखी दे ते सीने ते हाथ मार के या हुसैन जरूर आखे इनो सिमर टुरे है तेनो सजाद टुरे है कुरान दी कसम है सजाद कह दी है ते सिमर आजाद है जी मैं सिमर नु आंदा डिठस ना प्यो दा कपया गल चमके आ दी है बाबा मैनु लुका तेरा कातिल आ गया बाबा ए वड्डा लालम है बाबा इस मैनु वड्डा मारिया जिंदगी आवने जी पुत्र जी ने इस्ता उने इथाई एक बार इथाई बस जवानी माने आ गई शाम दे जिंदा ने जिंदगी दी आखरी सारी गल ही छड़ दितियां दुआ मंगी मेरे अल्लाह तेरा वादा है ए अमल वे ए नाल लेके जाना मेरे अल्लाह तेरा वादा है जेड़ा तन्नू मेरी दादी दा वास्ता देवे ओ दे दुआ रद्द नहीं करदा मेरे अल्लाह तन्नू मेरी दादी दे दुखे पासे दा वास्ता जेड़ा अगला वास्ता दिता शाम दी निगरी अली रो रो के दी मेरे अल्लाह तन्नू मेरी दादी दे जख्मे चेहरे दा वास्ता मिन्नत लाना एक वारा मैनू प्यो ख्वाब च मिला अखां बंद होईयां बाबा ख्वाब च मिलिया अखुली ते बाबा कोई ना मक्तल दी हर किताब में जुमले इंज बूए वाले पास टुड़िए तरो रो के दी बाबा किन टुर गए बाबा लाजा पहले ते तू मेरा सिर पे चुमदा वे बाबा मैं तेरी दाढ़ी पे चुमदी आई बाबा मैंने जिंदान ने छड़ के किधर टुर गए बाबा तेरी कसम है जिंदान च दाढ़ी गर्मी है बाबा शाम दे लोगा तो मैनु बड़ा डर लगदे मिन्नत ला जिदी आप के मैनु नाल ले जा इंज फिरा दा दामन छत है तरो के दे मेरा लाल ना रुआ बाबा तू आ जिड़ा दीगर ले भजदे घोड़े तो ले गया नहीं सजाद होने होने प्यो मैं मिलना है इंज फिरा चाहे चुपनेस की थी पहला बैन करना चुपनेस की थी सक्की मां चाहे चुपनेस की थी अली अकबर दी पाक अम्मा चाहे चुपनेस की थी जे रो सकदे हो मेरी पर्दादार मामा ते बहना उस बहन भी चाहे जिंदा करबला च मुसलमाना दाज लुटिया है चुपनेस की थी चिट्ठियां डाले बुजुर्ग मेरी पर्देदार मामा ते बहना दस्तूर है जदा निक्के बाल चुप न करन ना रोवण ते वत मामा झोली च पाके बालन कहानी सुने दियन रोंदे बाल चुप करवेंदे ने अली दी दिया दी आमिर लाल मेरी झोली से रख मैं तने एक बादशाह दा किस्सा सुनावा हुन नक्शा बना शाम दा जिंदान अली दी जख्मी धी दी झोली बेच हुसैन दी जख्मी धी दा सर मेरी सैन मत्था चुम के पहला वैन करके दे सकी ना एक बादशाह ਜਿਹੜਾ ਵਤਨ ਤੋਂ ਵਤਨ ਤੇ ਡਾਡਾ ਖੁਸ਼ ਪਿਆਰਾ ਦਾ ਉਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਆਏ ਉਹਦੇ ਬਿਹਰਾ ਵੀ ਆਏ ਉਹਦੇ ਮਲਾ ਵੀ ਆਏ ਸਕੀਨਾ ਰਈਅਤ ਨੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਵਤਨ ਤੇ ਰਾਵਣ ਪਸੰਦ ਨਾ ਆਇਆ ਅੱਧ ਰਾਤ ਦਾ ਟਾਈਮਾ ਲੋਕ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਆਏ ਨੇ ਪਰਿੰਦੇ ਗੌਸ ਨਾਚ ਆਰਾਮ ਪਕੜਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅੱਧ ਰਾਤ ਦੇ ਟਾਈਮ ਵਤਨ ਤੋਂ ਟੁਰ ਪਏ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਪੁੱਪੀ ਦੇ ਗੱਲੇ ਚ ਬਾਈ ਪਾ ਕੇ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਸਜ ਦਸਾ ਉਹ ਕੱਲਾ ਜਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਲੈਣਾ ਜਾਂਦੇ ਹੱਥ ਮਾਤਮ ਵਾਸਤੇ ਬਣਨ ਜਾਂਦੇ ਹੱਥ ਮਾਤਮ ਵਾਸਤੇ ਬਣਨ ਜਵਾਨੀ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਲੈਣ ਉਹਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਲੈਣ ਉਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨਾਲ ਲੈਣ ਭੇਰਾ ਨਾਲ ਲੈਣ ਮਲਾ ਨਾਲ ਲੈਣਾ ਅੰਮਾ ਵੱਧ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਲੱਖੋ ਤੱਕ ਸਰਾ ਵਿੱਚ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇਰੇ ਚਲਾਇਆ ਉੱਤੇ ਕੀ ਉਹਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਨੀਚੜਾ ਜੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਚਿੱਟੇ ਨੇ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਉਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰ ਗਏ ਭੇਰਾ ਮਾਰ ਗਏ ਵੱਧ ਦੀ ਗਰਦਾ ਟਾਈਮ ਆਈ ਜਦਾਂ ਭੈਣ ਵੇਦੀ ਪਈ ਆਈ ਤੇ ਭੇਰਾ ਤਸਾ ਮਰੀ ਗਏ ਪੁੱਪੀ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਉੱਠੀ
ਦੀ ਏ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਬਣ ਗਿਆ ਦੀ ਅੰਮਾ ਨਾ ਲੁਕਾਈਓ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਹੁਸੈਨਾ ਅੰਮਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਗਰੀਬ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਦੇਖ ਵਈ ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਮਾਰਾ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਨਾ ਲੁਕਾ ਯਾ ਹੁਸੈਨ जल्दी कर हुसैन सर दे अगर धी नू प्यो न मिले बच्ची मर गई ना कल शाम होसिया ना तेरा तख्त होसिया सदा माफ कराए जुल्फा चुआत पा के ज़ैनब दे फिरा दे सर चाहे सर चा के जिंदा बुए दिया किया दे कह दिया प्यू दा सर संभाल मुद्दा दे बाद सजा दिए तद हुसैन लसर हुसैन अख खोली ते बंद कर जमीन ना हल वेंद ने जुमले ते मन वेखे अख बंद कर लई आदे बाबा मैं डो डेक मैं तेरे कह दी पुतला मैं तेरा दत्रो वाला ले पुतला हुसैन दे किवी अख खोला 23 साल तेरी दाढ़ी चिट्टी तेरी कमर झुक गई प्यू दा मत्था चुम गया दा पापा डैडी अकबर दी पर्ची में हाथ पाए मेरी तदा तई तदा चिट्टे दे डिट्ठी मां तुरदी आपे खैर समझो ओ मेरी दाढ़ी लग बदला गई आ गई है मगदी चादर अशफाकी में डरता खला अगलिया सत्रह उखिया ने सर चा के ढेर सारी गलना छोड़ी दिया सर चा के अंदर आए सकीना बाबा मिल रही है मेरी सेना दिया बाबे दा सर मेरी झोली च रख जय बंदे कबर दिया कंठा तक लाउणा मैं वेखे ऐन हुसैन दा सर थी दी झोली च आया मत्ता चुम किया दिए बाबा तेरी कसम है मेरा सर जख्मी है बाबा मेरी कण जख्मी है बाबा मेरी दीद घट गई मेरे पैर जख्मी है ना बंदा कहे जंदी हाय ना निकले ये जिया वैर कीता जो शाम दी नगरी नु फांबाया आदी ए पापा एक बार मेरी गुरबत वेख मैं बुढ़ी हो गई चौ साल बच वो एज मारिया है माता मा। या हुसैन बह मथे कहन आवाज खटन लग पई जेड़े सैयद एक बार हाथ चाओ जेड़े मजमे सैयद हो मैं तुहाडी बानी दा बाला मिन्नत पे करदा एक बार मातम बुलंद करया असला की आलो बैण बथे गए आवाज खटन लग पिया आ दिए सजाद मेरे नेड़िया जड़ा सजाद करीब आया मत्था चुम किया दिए सजाद मैं सुनी वदिया जड़ा शाम दे जिंदान च कैदी मर वेंदे उन्ना नु कफन शाम दा हाकम लेंदा पाकर दा पापा मैं टुरी बहनिया भैणो के मिन्नत पे कर दिया ना कफन मंगे ए ना मुसलमा ना तू और ना मारिया अकबर वीरे मगे मजवास सजाद भैन दफन की थी सजाद कबर बनाई है सिया सुनिया कबर बना के सजाद उठा या कबर च सकीना रुनी है सजाद अद रोन दिखे हुए अद ये सजाद तै वतन ते टुर वंजना है मैं इथे कल्या रह वंजना है पाकर दा बाबा तेरी मिन्नत पे कर दिया एक भैन ते मिन्नत ला सजाद अद केड़ी उच्चा वेण कर के आ दिए कबर मिटा जा मेरी सारे सारे मातम गए ना और कबारे मिटा जा मेरी और मैया जा लुका जा मेरी मदा दश मरा अच्छा सारे रलदे हो सारे सज्जाद की गुरबत सुन के मातम कर सो है वादा सज्जाद फैन दफन करके जिंदा ने चाहे सज्जाद की आंखें नहीं सावर दे पता सज्जाद मातम पिया करदा तू न करे तेरी अपनी मर्जी फुफिया दिए रोंदे क्यों है आदा मैं कबरे च रोना मैं कफन च रोना मैं महशर च रोना माया दिए दर्द कह रही उच्चा वेर
मोमिनीन 15 शिवाल मुकर्रम झोक राम अली पिपली राजन एच मजलिस दाउसी अलामा सैयद शहन शाह हुसैन नकवी सैयद मुनवर हुसैन नकवी सैयद इमरान अदर कादमी सैयद मुर्तजा आशिक लोटियाले तकी अब्बास कियामत नुसरत अब्बास चांडिया मलिक नहीद अब्बास जाग इजाज हुसैन बलोच छोटी जरीन ते बेम।